जैसे कि आप सब जानते हैं कि भगत सिंह आज के दिन ही शहीद हुए थे, तो उनके लिए एक छोटी सी कविता है जो कि मैंने नहीं लिखी है, हरीश चमोली टिहरी गढ़वाल से उन्होंने लिखी है, मुझे अच्छी लगी तो आपके सामने पढ़ रहा हूँ, सुनिएगा ध्यान से। मोमबत्तियाँ बुझ गई, चिराग तले अंधेरा छाया था। मोमबत्तियाँ बुझ गई, चिराग तले अंधेरा छाया था। फांसी के फंदे पर जब तीनों वीरों को चलाया था, सुखदेव भगत सिंह राजगुरु के मन में कुछ और नभाया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। तीनों के साथ आज एक बड़ा सा काफिला था, तीनों के साथ आज एक बड़ा सा काफिला था। भारतवर्ष में जैसे मेला कोई रंगीला था। लेकर जन्म इस पावन धरा पर उन्होंने अपना फर्ज निभाया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। मौत का उनको डर न था, सीने में जोश जोशीला था। मौत का उन्हें डर न था, सीने में जोश जोशीला था। परवाह नहीं थी अपने प्राण की, बसंती रंग का पहना चोला था। छोड़ मोह माया इस जग की, अपनों को भी भुलाया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। इनकलाब का नारा लिए विदा लेने की ठानी थी, इनकलाब का नारा लिए विदा लेने की ठानी थी। लटक गए फांसी पर किंतु मुख से उफ तक न निकली थी। देशभक्ति को देखकर तुम्हारी सबने अशुधारा बहाया था। हंसते हंसते देश की खातिर फांसी को गले लगाया था। तुम छोड़ गए इस दुनिया को देकर आज़ादी का सपना, तुम छोड़ गए इस दुनिया को देकर आज़ादी का सपना। सपना हुआ था सच, लेकिन हमने खो दिया बहुत कुछ अपना। गुरु ने अपनी संस्कृति को हमारे सभ्य समाज में बसाया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। टुकड़े टुकड़े कर गोरों ने भारत माँ का सीना चीरा था, टुकड़े टुकड़े कर गोरों ने भारत माँ का सीना चीरा था। एक सूत्र करने का हम पर बहुत ही बड़ा बीड़ा था। हिंदू मुस्लिम के झगड़ों ने इंसानियत के रिश्तों को भरमाया था। हंसते हंसते देश की खातिर फांसी को गले लगाया था। आज़ादी के बाद तो देखो कैसी लगी बीमारी थी, आज़ादी के बाद तो देखो कैसी लगी बीमारी थी। हिंदू मुस्लिम के चक्कर में लड़ना सबकी लाचारी थी। कुछ को हिंदुस्तान मिला तो कुछ ने पाकिस्तान बनाया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। जातिवाद के खेल में पड़ गया समाज भी अपना, जातिवाद के खेल में पड़ गया समाज भी अपना। ये तो वो ना था जो देखा तुमने सपना था। सत्ता का खेल निराला आया, परिवारवाद भी उसमें गहरा छाया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। गांधी नेहरू और जिन्ना ने फिर राजनीतिक माहौल बनाया था, देश की सत्ता की खातिर अखंडता को दांव पे लगाया था। बस अपनी बात मनवाने को देश को टुकड़ों में बंटवाया था। हंसते हंसते देश की खातिर फांसी को गले लगाया था। सरहद के उस बंटवारे का आज तक असर दिखता है, भारत पाक की सीमाओं पर सिपाही मौत से लड़ता है। तुमने जो सोचा था वैसा कोई ये देश बन नहीं पाया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। एक वक्त के खाने के लिए कोई गरीब दिन रात तरसता है, कुछ रेशम की पोशाक वालों का गुस्सा मजलूमों पर बरसता है। कहीं जात पात का शोर तो कहीं आरक्षण ने सबको लड़ाया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। जैसे ना तुमने सोचा था वैसे है अपनी आज़ादी। देश के लोग ही कह रहे हैं आज इस देश की बर्बादी। जब जब सोचता हूँ तुम्हारे बारे में मुझको तो रोना आया था। हंसते हंसते देश के खातिर फांसी को गले लगाया था। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी राय दें कैसी लगी आपको ये वीडियो। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।